हेलो गाइस, वेलकम बैक टू पाव बर्फी पार्ट 2। और यहाँ पे अब आगे की रेसिपी इसमें बताएंगे। तो मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा नमक को भी स्पार्कल कर दिया, फिर चीज़ स्लाइस काटी और नहीं गड़बड़ हो गई। चीज़ स्लाइस ना टमाटर प्याज के नीचे लगानी थी, फिर उनको वापस से हटाना पड़ा एंड देन फिर से अप्लाई करना पड़ा। फिर उसके ऊपर से थोड़ा हमने मिर्ची पाउडर को करा, फिर से इसको सेका। और अब मेरे को कैसा लगा ये वड़ा पाव अब आप इस वीडियो में देखेंगे। और मैं इसमें बयां भी नहीं कर पा रही हूँ कि कितना टेस्टी था गाइस। सच्ची में हर एक बाइट में चीज़ का टेस्ट आ रहा था, बहुत ज़्यादा टेस्टी था।